السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد امتیاز پلاموی, میرے چینل کے ناظرین آپ سبھی اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ اس سے پہلے خاص طور سے فرقہ باطلہ میں سے قادیانیت کے عنوان پر ہم سب گفتگو کیا کرتے تھے. اب سے ہم نے شروعات کی ہے بریلی مذہب کے رد کے سلسلے میں. ہمارے ساتھ حضرت مفتی تصور صاحب مظاہری دامت برکات العالیہ بنے ہوئے ہیں. آج ہم دونوں بریلویت کی بنیاد کے سلسلے میں گفتگو کریں گے. ہمارے مہمان خصوصی حضرت مفتی تصور صاحب دامت برکات العالیہ جامعہ مظاہر العلوم سہارنپور سے فاضل ہیں. حضرت والا نے اس سلسلے میں خصوصی شعبہ کیا ہے. ہم دونوں آج اس سلسلے میں بات چیت کریں گے. مفتی تصور صاحب دامت برکات العالیہ سہارنپور سے تعلق رکھنے والے ہیں, ان کا بھی ہمارے چینل پر تہ دل سے استقبال ہے. یہ ہمارے ساتھ بنے رہتے ہیں ماشاءاللہ, جب بھی انہیں ہم دعوت دیتے ہیں ہمارے دعوت پر لبیک کہتے ہیں, اور آج بھی الحمدللہ حضرت والا نے ہمارے دعوت پر لبیک کہا ہے. ہم انہیں بھی خوش آمدید کہتے ہیں اور آپ تمام ناظرین کو خوش آمدید کہتے ہیں. تو چلیں, ہم تو جواب دینے والے ہیں, بات کی باتیں ہوں گی. سب سے پہلے ہم اپنے مہمان معظم کو حضرت مفتی تصور صاحب دامت برکات العالیہ کو کہنا چاہیں گے کہ حضرت والا آپ اپنی بات شروع فرمائیں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. بہت بہت شکریہ حضرت مفتی صاحب. تمام ناظرین کو میری طرف سے بہت بہت مبارکباد کہ آپ حضرات ماشاءاللہ اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں اور گاہے بگاہے ہمارا ساتھ دیتے ہیں, اور ہمارا ساتھ دے کر کے آپ اپنی اس دلچسپی کا اظہار کرتے ہیں کہ کیا حق ہے اور کیا باطل ہے. جیسا کہ مفتی صاحب نے عرض کیا, رمضان المبارک سے قبل ہمارا جو سیشن چل رہا تھا وہ قادیانیت سے متعلق تھا. اب آج سے انشاءاللہ ہم نے شروع کیا ہے فرقہ بریلویت کے بارے میں. جانیں گے ہم اور آپ کہ یہ اس کی کب شروعات ہوئی اور بھی بات یاد رکھنی چاہیے کہ امت 73 فرقوں کے اندر تقسیم ہوگی اور سب کے سب ناری اور جہنمی ہوں گے, لیکن ان میں سے ایک فرقہ ایسا ہوگا جو صرف نجات والا ہوگا. وہ فرقہ کون سا ہوگا؟ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا, ما انا علیہ واصحابی, جو میرے اور میرے صحابہ کے نقش قدم پر ہوگا. تو گویا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حق کا معیار, حق کی کسوٹی اور حق کا جو ایک ڈھانچہ ہے, سانچہ ہے, وہ بتلا دیا. جو بھی گروپ ہو, فرقہ ہو, کوئی بھی ہو, جو بھی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور تمام صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کے راستے پر گامزن ہوگا اور ان کے اس سانچے میں ڈھلتا ہوا ہوگا, تو وہی حق پر ہے. اس کے علاوہ تمام لوگ باطل پر ہے, چاہے وہ کوئی بھی ہوں. تو اسی سلسلے میں ہمارے حضرت مولانا مفتی محمد امتیاز صاحب پلامی مظاہر دامت برکات العالیہ, جو ماشاءاللہ بریلویت کے سلسلے میں اچھا خاصا مطالعہ رکھتے ہیں, غیر معمولی معلومات بھی رکھتے ہیں, اور کیونکہ اس علاقے میں بریلویت بھی زیادہ ہے اور ان کو براہ راست ان سے سابقہ بھی پڑتا ہے, تو یہ جانتے ہیں ان کی مکاریوں کو, عیاریوں کو, ان کی شیطانیوں کو اور ان کی لفاظیوں کو, تو یہ ان تمام چیزوں سے بخوبی واقف ہیں. تو ہم نے چاہا کہ سوال و جواب کا سیشن کچھ اس طرح رکھا جائے
कि मैं मुफ्ती साहब से मालूम करूं और मुफ्ती साहब उन तमाम चीज़ों का जवाब दें। और इसमें हम आपको ये भी इंशाल्लाह बतलाने की कोशिश करेंगे कि उलमाए हक़, उलमाए देवबंद क्या हक़ पर हैं और क्यों हक़ पर हैं, और उलमाए बरेलवी उनके अंदर क्या क्या खन्नासियत भरी हुई होती है और वो क्यों गुमराह हैं। इन तमाम चीज़ों के ऊपर इंशाल्लाह बातचीत होगी। तो मैं हज़रत मौलाना मुफ्ती इम्तियाज़ साहब दामत बरकातहुमुल आलिया से सबसे पहला सवाल लिए करता हूँ कि आप बतलाएं कि फ़िरक़े बरेलवियत की इब्तिदा कब से हुई, इसका बानी कौन है, क्यों वजूद में आया, इसके पीछे क्या लॉबी है कि जो इसको लॉन्च करना पड़ा, और इसी के साथ साथ ये भी बतलाएं कि उलमाए हक़, उलमाए देवबंद इनकी इब्तिदा कब से हुई और उलमाए देवबंद का मुख्तसर तारुफ भी आप पेश करें। जज़ाकअल्लाह मुफ्ती साहब। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अभी आपने हज़रत मुफ्ती साहब से कुछ बातें सुनी। इनका सवाल ये है कि बरेली मज़हब की बुनियाद कब से पड़ी है और उलमाए देवबंद के सिलसिले में मुख्तसर तारुफ कराएं। वैसे तो हमने उलमाए देवबंद के सिलसिले में बार बार अपने वीडियोस में बात कही है और आज भी कह रहा हूँ कि उलमाए देवबंद इनका तारुफ मोहताज नहीं है तारुफ कराने का, लेकिन फिर भी देखें हमारे हिंदुस्तान में शेख अब्दुल हक मुहदिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह, उनके बाद हजरत शाह वलीउल्लाह मुहदिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह, उनके बाद उनके फर्जंद शाह अब्दुल अजीज मुहदिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह, ये हजरत काबिले जिक्र हैं। इनके दौर में हमारे मुल्क हिंदुस्तान में जो इस्लाम की तरवीज हुई, इस्लामी तालीमात पर, इस्लामी पढ़ाई पर जो खिदमत अंजाम दी है वो हर कोई जानता है। लेकिन जब हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों का गलबा हुआ, ख़ास तौर से 1857 की जो जंग हुई जिसे गदर कहा जाता है, उस मार्के में, उस जंग में ख़ास तौर से मुसलमानों का बहुत बड़ा नुकसान हुआ, ईमानी भी, जानी भी, तालीमी भी, इक्तसादी भी, हर एतबार से नुकसान हुआ। इस नुकसान का अंदाज़ा इस बात से लगाएं जो किताबों में लिखा है कि अंग्रेज़ों ने देखा कि मुसलमान जो शहीद हो चुके हैं उनके बच्चे जो यतीम हो चुके हैं उनके पास खाना नहीं है, कपड़ा नहीं है, पढ़ाई का कोई सिस्टम नहीं, औरतें बेवा हैं, बच्चे यतीम हैं। अंग्रेज़ों ने एक मकारी ये की, उनकी कोशिश ये हुई कि अगर इन बच्चों को हम अपने खर्चे पर पढ़ाएंगे, इनकी बेवा माँ की अगर हम अपनी तरफ से माली इमदाद करेंगे तो ये बच्चे हमारे हो जाएंगे, होंगे तो हिंदुस्तानी लेकिन उनका जहन व दिमाग वैसा ही हो जाएगा जैसा हम उनको बनाएंगे। ये आम मशहूर है कि आदमी जिसका भी खाता है उसी का गुण गाता है। सिलसिला बढ़ता रहा कि मुसलमान के बच्चे जो यतीम थे वो अंग्रेजों के चंगुल में फंसने लगे, और अंग्रेज ने यह ठान लिया कि हिंदुस्तान से इस्लाम का भी और मुसलमानों का भी नामो निशान खत्म कर दिया जाए, मिटा दिया जाए। चुनांचे उन्होंने सात समंदर पार से ईसाई मिशनरियों को, ईसाई पादरियों को, ईसाई उलमा को जमा करना भी शुरू कर दिया। उनका काम था हिंदुस्तान में ईसाइत की तरवीज करना, ईसाइत की तबलीग करना। बहरहाल इस उन पुराशब दौर में चंद उलमा थे जिन्होंने इस बात को दिल में ठान लिया या उनके दिल में ये अल्लाह पाक ने बात डाली कि अगर हमने अपने इन बच्चों के मुस्तकबिल की फिक्र न की और खुदा न खास्ता अंग्रेज इसमें कामयाब हो गए तो हमारा दीन खतरे में पड़ जाएगा, इस्लाम का नामो निशान मिट जाएगा। उलमा की एक मीटिंग हुई, नशिस्त हुई, उसमें एक फैसला किया गया कि यतीम बच्चों के पढ़ने का कोई इंतज़ाम कराया जाए। उसके लिए कोई एक आदमी मददगार तो हो नहीं सकता है, अलबत्ता कौम के जो लोग होंगे उनसे चंदा कर करके कोई इदारा कायम किया जाए, उसमें गरीब बच्चे पढ़ेंगे। चुनांचे एक मदरसा कायम किया गया जिसे दारुल उलूम देवबंद कहा जाता है। अब समझिए कि वही उलमा थे जो उस जमाने के मौजूद थे। पूरा हिंदुस्तान बहुत लंबा, कोई हिंदुस्तान उस टाइम पाकिस्तान अलग नहीं हुआ था, बांग्लादेश भी अलग नहीं हुआ था, कितना बड़ा हिंदुस्तान रहा होगा।
दिल्ली, कलकत्ता, मुंबई, ये बड़े बड़े शहर थे। उसमें कुछ हजरात होते हैं किसी इलाके से, तंजीम पहले जो शुरू होती है कुछ लोगों से शुरू होती है, लेकिन जब वो तंजीम बड़ी हो जाती है तो फिर अफराद जमा होते हैं। तो मान लीजिए कि उस इलाके के, सहारनपुर के इलाके से जो नानोता है, गंगू है, देवबंद है, उस इलाके के जो उलमा थे, उन उलमा ने ये मीटिंग की, ये मशवरा किया। उनमें खास तौर से हजरत मौलाना रशीद अहमद गंगोही, मौलाना कासिम नानोती रहिमहुल्लाह और हाजी सैयद आबिद रहिमहुल्लाह वगैरह, जालिक बहुत सारे अशखास हैं। उन हजरात ने एक इदारा कायम किया, दारुल उलूम देवबंद। तो दारुल उलूम देवबंद, इससे देवबंदियत की पहचान है। अब आपको समझना यह है कि ये कहीं और से लोग आए नहीं थे, बल्कि वही उलमा जो उस जमाने में हिंदुस्तान में मौजूद थे, जो मुख्तलिफ इलाकों में, मुख्तलिफ जगहों पर, मुख्तलिफ तरीकों से काम कर रहे थे, उनमें से चंद अफराद ने, चंद अशखास ने, चंद उलमा ने मिलकर एक मदरसा कायम किया। जब उस मदरसे की बुनियाद रखी गई तो उस वक्त के जो उलमा थे इर्द गिर्द में, जब उन तक यह खबर पहुंची तो बहुत सारे अहबाब ने, बहुत सारे हजरात ने उस मदरसे का साथ दिया, और चंद ही दिनों में दारुल उलूम देवबंद का चर्चा होने लगा पूरे मुल्क में, क्योंकि चंद ही दिनों में उसने ऐसा कारनामा अंजाम दिया, ऐसे अफराद तैयार किए कि उन अफराद को देखकर हर मुसलमान का दिल उसकी तरफ मायल होना शुरू हो गया। कलील मुद्दत में दारुल उलूम देवबंद ने तरक्की की, जो लोग दारुल उलूम देवबंद से वाबस्ता होने लगे वो दारुल उलूम से अक्सर मोहब्बत करने लगे। लेकिन ये दस्तूर है कि जब कोई तंजीम तरक्की करने लगती है, कोई आदमी तरक्की करने लगता है और कुछ अपने नाम के पीछे पड़े होते हैं तो उनको जलन तकलीफ भी होना शुरू हो जाती है। तो हर दौर में ये रहा है कि कुछ मुखालिफिन भी होते हैं अच्छे काम करने वालों के, कुछ ताईद करने वाले भी होते हैं। तो जो लोग देवबंद मदरसे की ताईद करने वाले हुए, उसके नहज को पहचान कर, उसकी नहज को कबूल करने वाले हुए, वो देवबंद से मुंसलिक हो गए, और कुछ लोगों को रास नहीं आई, वो देवबंद के मुखालिफ हो गए। तो बहरहाल आपने सबसे पहले बात पूछी है देवबंद के सिलसिले में कुछ तारुफ। तो देवबंद का तारुफ इस तरीके से हुआ कि मुसलमानों की भलाई के लिए, दीन इस्लाम की तरवीज के लिए, दीनी तबलीग के लिए, दीनी दावत के लिए, दीनी तालीम के लिए एक मदरसा कायम किया गया, दारुल उलूम देवबंद। देवबंद कस्बे का नाम है, उस कस्बे में यह मदरसा बना हुआ है, इसलिए उसे पूरा नाम दारुल उलूम देवबंद कहा जाता है। तो जो लोग उस मदरसे की खिदमात के मोहतरिफ हैं, गोया कि उन्हें उलमाए देवबंद से अकीदत है, वो दुनिया के किसी कोने में बसने वाले हों, जिन्हें भी उलमाए देवबंद से अकीदत और मोहब्बत है, वो देवबंदी। अब चलते हैं, आपने दूसरी बात पूछी है बरेलवियत की बुनियाद कब पड़ी, कैसे पड़ी। देखिए देवबंदियत और बरेलवियत, बरेलवियत आम जो नाम पड़ा है वो आमतौर से देवबंदियत के मुकाबले में पड़ा है। क्यों पड़ा है? देखिए देवबंदियत, बरेलवियत जो है, इस मजहब का बानी का नाम है मौलाना अहमद रजा खां बरेलवी। ये बरेली शहर के रहने वाले थे, इनकी तरफ निस्बत करते हुए बरेलवी कहा जाता है। ये मौसूफ, मौलाना मौसूफ अहमद रजा खां बरेलवी साहब, इनके मसलक वाले इन्हें मुजद्दिद मियां के हाजरा भी कहते हैं, इमाम अहले सुन्नत भी कहते हैं, फाजिल बरेलवी भी कहते हैं, आला हजरत भी कहते हैं। यानी कि नबूवत के अलावा और सहाबियत के अलावा जितने भी अलकाब हो सकते हैं वो तमाम अलकाब इन्हें देने की कोशिश करते हैं, और इनके जो अंदर की बातें छुपाने की कोशिश करते हैं। अब बताते हैं कि बरेलवियत की बुनियाद कैसे पड़ी। जितने भी मुआज़्ज़ज़ नाज़रीन हैं ये गौर से इस बात को सुने, ये हमने बहुत मुश्किल से ढूंढा है, तलाश किया है, और बहुत दिनों से इरादा था कि कभी इस पर लबकुशाही करेंगे। आज मौका मिला है, इंशाल्लाह हम पूरी वजाहत करेंगे, आप हजरात मुकम्मल बात को सुने, और हो सके तो इस बात को पूरे इलाके में जहां तक आपका कनेक्शन हो सकता है वहां तक पहुंचाने की कोशिश करें। बहुत सारे लोग देवबंदी बरेलवी तो जानते हैं, लेकिन ये नहीं जानते कि बरेलवियत की बुनियाद कब से पड़ी है और कैसे पड़ी है। इसलिए मैं चाहूंगा कि इस मसले को पूरी वजाहत के साथ करूं, क्योंकि आज का शीर्षक इसी पर है कि बरेलवियत की बुनियाद कब और क्यों पड़ी। हमने इसके पीछे बहुत मेहनत की है, बहुत दिन से इसकी तलाश भी थे, उम्मीद है कि आप हजरात सुनेंगे। सभी हजरात से गुजारिश है कि खूब शेयर करें दोस्तों में, अहबाब में, और खूब शेयर करें। कुछ फरमा रहे थे मुफ्ती साहब? मैं कह रहा था तमाम अहबाब से दरख्वास्त है कि इसको खूब शेयर करें,
خوف پھیلائیں انشاءاللہ یہ بہت دنوں کا مطالعہ ہے اور بہت کم وقت میں انشاءاللہ آپ کو معلومات حاصل ہوں گی کہ انشاءاللہ آپ یقیناً بہت ساری کتابوں سے مستغنی اور بے نیاز ہو جائیں گے انشاءاللہ آج کے اس سیشن سے آواز نہیں پہنچ رہی ہے اب آ گئی آ رہی ہے آواز پہنچ رہی اچھا چلیے دیکھیے علماء دیوبند کا جہاں پر تذکرہ ہوگا بریلویت کے مقابلے میں خاص طور سے وہاں پر علماء ندوہ کا تذکرہ کرنا بھی ضروری ہے کیونکہ بریلویت جو سب سے پہلے جو بریلوی نے مخالفت کی ہے سب سے پہلے علماء ندوہ کی مخالفت کی ہے اس کے بعد علماء دیوبند کی مخالفت کی ہے چنانچہ ہمارے پاس ایک کتاب ہے محاضرات علمیہ بر موضوع رضا خانیت اس میں اس کا تعارف لکھا ہوا ہے اس فرقے کے سلسلے میں بھی اس کی بنیاد کب پڑی کیسے پڑی اسی کے حوالے سے ہم آپ کو مختصر انداز میں بتا رہے ہیں آپ سماعت فرمائیں دیکھیے یہ تقریباً 1892 کی بات ہے 1892 کی بات ہے کانپور میں مدرسہ ہے مدرسہ فیض عام اس کے اجلاس میں علماء کی ایک مجلس منعقد کرنے کے سلسلے میں ایک ٹیم بنانے کے سلسلے میں کچھ مشورہ ہوا تھا کوئی بات چیت ہوئی تھی اس پروگرام کے دائی تھے محرک تھے حضرت مولانا محمد علی مونگیری رحمۃ اللہ علیہ اس میں ایک بات ہوئی تھی کہ ایک ادارہ قائم ہونا چاہیے دارالعلوم ندوۃ العلماء کے نام سے تقریباً 1896 میں بریلی میں ایک پروگرام ہوا تھا اس میں بریلی مذہب کے جو بانی مولوی احمد زاخا بریلوی ہیں انہیں بھی مدعو کیا گیا تھا دعوت دی گئی لیکن جب انہیں دعوت دی گئی مجلس میں بیٹھے شریک بھی ہوئے لیکن پروگرام ختم ہونے سے پہلے کسی بات سے ناراض ہو کر وہ چل دی اور جیسے ہی وہاں سے اٹھے گئے انہوں نے اشتہار بازی شروع کر دی ایک پوسٹر شائع کر دیا جس میں علماء ندوہ کے خلاف بہت بری بری باتیں لکھی یعنی ندوہ کی مخالفت یہاں سے شروع ہوئی اور ندوہ کی مخالفت اس حد تک بڑھی کہ ان کے مصنفین جو ان کے متابعین ہیں کتاب لکھنے والے ہیں مثال کے طور پر ذکر رضا ایک کتاب ہے اس میں اس بات کی وضاحت ہے کہ اعلیٰ حضرت نے ندوہ اور ندوہ والوں کے رد میں بے گنتی اشتہار کے علاوہ 100 کے قریب رسالے لکھے صرف ندوۃ العلماء لکھنؤ میں جو مجلس میں لوگ شریک تھے اس مجلس کے خلاف اس ندوہ والوں کے خلاف تقریباً 100 رسالے لکھے بریلوی جب بھی اپنے اعلیٰ حضرت تعریف کریں گے تو کہیں گے کہ ہمارے اعلیٰ حضرت نے 1000 کتابیں لکھی ہیں آپ سمجھ لیں کہ 1000 میں سے 100 رسالے تو وہ ہیں جو ندوہ کے خلاف ہیں رسالے کتنے موٹے ہوتے ہیں کتنے بڑے ہوتے ہیں کوئی 10 ورق کوئی 20 ورق 50 ورق اس طریقے سے 50 ورق کی کتاب کو انہوں نے شمار کر دیا ہمارے اعلیٰ حضرت نے 1000 کتابیں لکھی ہیں ان میں سے 100 تو صرف ندوہ کے خلاف ہیں کتنی کتابیں مولانا اسماعیل دہلوی کی کتاب لکھی ہوں گی کتنی کتابیں علماء دیوبند کے خلاف بہرحال دیکھیے ذکر رضا صفحہ نمبر 11 کے حوالے سے بات لکھی ہے کہ اعلیٰ حضرت نے ندوہ اور ندوہ والوں کے رد میں بے گنتی اشتہار کے علاوہ اشتہار کتنے نکالے اس کی کوئی شمار ہی نہیں ہے اس کے علاوہ تقریباً 100 رسالے لکھے اتنی مخالفت ہو گئی یہ واقعہ ہے 1311 ہجری 1896 عیسوی کی اس کے بعد کی جب یہ کفری مہم چلنے لگی تو علماء ندوہ نے جواب دینا تو چاہا لیکن آپ نے سنا کہ تقریباً 100 رسالے اور ان گنت اشتہارات شائع ہوئے گویا کہ برسات میں جو پانی ٹپکتا ہے نا اس طریقے سے کتاب لکھنا شروع کر دیا ہر آئے دن علماء ندوہ کے خلاف کتاب لکھنے لگے تو علماء ندوہ نے یہ فیصلہ کیا کہ اب ہم بریلوی کو جواب نہیں دیں گے احمد زاں خاں کے اعتراضات کا جواب نہیں دیں گے کیونکہ اس نے ٹھان لیا ہے کہ ہمیں علماء ندوہ کو بدنام کرنا ہے صرف بدنام کرنے کے لیے کتابیں لکھ رہا ہے اور کوئی مقصد نہیں ہے دیکھیے اور ندوہ کی مخالفت اس بنا پر بھی تھی کہ اس میں بڑے بڑے علماء جس کا تعلق دارالعلوم دیوبند سے تھا
वो हजरात भी शामिल थे। चुनांचे उनमें लिखा है मौलाना रशीद अहमद गंगोही रहमतुल्लाह भी शामिल थे और मौलाना अशरफ अली थानी रहमतुल्लाह भी शामिल थे, मौलाना महमूद हसन देवबंदी रहमतुल्लाह, इस तरह के अकाबिर उसमें शामिल थे। बहरहाल अब देखिए, लेकिन जब तकरीबन 100 किताबें लिखी नदवा के खिलाफ तो इनकी बातें सुनने वाला कोई मिला नहीं, कोई असर नहीं हुआ, लोग इनकी तरफ मुतवज्जा नहीं हुए, इसलिए कि नदवा उस वक्त इतना मशहूर नहीं हुआ था। उलमा के दरमियान कुछ मालूम हुआ होगा लेकिन अवाम के दरमियान उतना चर्चा नहीं था, सिर्फ दारुल उलूम देवबंद का चर्चा था। लेकिन आगाज नदवा के खिलाफ उसने किया। जब उसने देखा कि नदवा के खिलाफ हम सैकड़ों किताबें लिख चुके हैं और कुछ बात नहीं हो रही है, यहां तक के किताब में लिखा है कि उन्होंने हरमैन शरीफैन से उलमाए नदवा के खिलाफ फतवा भी हासिल कर लिया जिसका नाम था फतावा अल हरमैन बिरज फी नदवतिल मैन, जैसा कि हुसामुल हरमैन अलमन हरिल कुफ्र वल मैन किताब लिख के उलमाए देवबंद के खिलाफ, इसी तरीके से उलमाए नदवा के खिलाफ हरमैन शरीफैन से फतवा भी हासिल किया। बहरहाल उलमाए नदवा ने फैसला कर लिया कि अब हमें इसका जवाब नहीं देना है। अब उसे गुस्सा आ गया, यार क्या हुआ, हम इसके खिलाफ लिख रहे हैं, नदवा वाले को जवाब नहीं दे रहे हैं। अब इसने क्या किया, क्या इसने अपना कलम फेर दिया उलमाए हक उलमाए देवबंद की तरफ। चुनांचे इसमें किताब लिखी है हजरत मौलाना कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह, किताब तहजीरुन्नास है, मौलाना रशीद अहमद गंगोही रहमतुल्लाह अलैह हो गए और मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह, किताब हिफ्ज़ुल ईमान हो गए और ब्राहिन खाते वगैरह, इन किताबों के खिलाफ इसने पैरोपगंडा करना शुरू कर दिया। अब पैरोपगंडा इसलिए किया कि उस जमात में बड़े बड़े जईद उलमा इकराम थे और हमने शुरू में कहा कि देवबंद की शोहरत शुरू में ही पूरे मुल्क में हो चुकी थी, इर्द गिर्द में हो चुकी थी। सबसे पहले उलमाए देवबंद के खिलाफ 1320 हिजरी में, नदवा के खिलाफ तो 1311 हिजरी में, और उलमाए देवबंद के खिलाफ सबसे पहले जो किताब लिखी 1320 हिजरी में, यानी 1904 वगैरह में किताब लिखी, सबसे पहले नाम अल मुअतमद अल मुस्तनद, ये किताब छपी, ये किताब अरबी में थी। इसमें पहली मरतबा अकाबिर जमात देवबंद मौलाना कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह, मौलाना गंगोही रहमतुल्लाह अलैह वगैरह की कतई तकफीर की और लिखा कि ये ऐसे काफिर अकफर हैं कि जो कोई उनके कुफर में शक को शुबा करे वो भी कतई काफिर और जहन्नमी है, ये जुमला लिखा। लेकिन चूंकि ये किताब अल मुअतमद अल मुस्तनद अरबी जबान में थी, इसको पढ़ने वाले उलमा थे और उलमा देवबंद की हक्कानियत को जानते थे, इसलिए इस फतवे का असर आवाम पर नहीं हुआ और ज्यादातर मशहूर नहीं हो सका। अब इसने चाल चली, जब अल मुअतमद अल मुस्तनद किताब छपी उलमाए देवबंद के खिलाफ, अब इसने चाल चली कि उलमाए देवबंद को पता नहीं थी इस बारे में किसने अल मुअतमद अल मुस्तनद किताब लिखी है जिसमें उलमाए देवबंद के खिलाफ साजिश चल रही है। लेकिन उस वक्त के फाजिल नौजवान थे, नौजवान फाजिल दारुल उलूम देवबंद से फारिग हुए थे, मौलाना मुर्तजा हसन चांदपुरी रहमतुल्लाहि अलैह, उन्हें यह किसी तरह बात मालूम हो गई कि इन्होंने खान साहब ने अब नदवा के खिलाफ लिखना बंद करके उलमाए देवबंद के खिलाफ लिखना शुरू कर दिया। तो उन्होंने इस बात का तज़किरा अपने उस्ताद हजरत मौलाना शेखुल हिंद महमूद हसन देवबंदी रहमतुल्लाह अलैह से किया, इसी तरीके से मौलाना रशीद अहमद गंगोही रहमतुल्लाह अलैह से किया। लेकिन उन हजरात ने तसल्ली दी और कहा कि अरे भाई, इसका काम ही है लोगों को बदनाम करना, कुफ्र के फतवे लगाना, इसके अलावा और कोई काम नहीं है। देखो तुम नदवा वालों को देखो कि नदवा वालों के खिलाफ कितने इश्तहारात लिखे हैं, कितनी किताबें लिखी हैं, तुम कब तक इसका जवाब देते रहोगे, अपने काम में लगे रहो, जिस तरीके से दीन के काम में लगे हो, कुत्ते भौंकते रहे हाथी काम में गुजरते रहना, इसलिए तवज्जो न दो। यानी उलमाए देवबंद ने भांप लिया था कि इसका मकसद सिर्फ फितना फसाद करना है, हकीकत में गुस्ताखी बतलाना नहीं है बल्कि गुस्ताख बताकर इनकी तरफ से तवज्जो हटाना है। देखिए लिखा कि उस वक्त तक मौलवी अहमद जना खां के इस फितने का आम मुसलमानों पर कोई असर नहीं पड़ा था बल्कि कोई खास चर्चा भी नहीं हुआ था क्योंकि किताब जो थी अल मुअतमद अल मुस्तनद अरबी जबान में थी। अब देखिए 1323 हिजरी में इन्होंने हरमैन शरीफैन का सफर किया, 1323 हिजरी में इन्होंने हरमैन शरीफैन का सफर किया
दोबारा हज करने के लिए। उसके बाद इन्होंने उलमाए हरमैन शरीफ के सामने गिड़गिड़ाना शुरू किया और इस तरीके से अपने आप को जाहिर किया कि ए वालवा हरमैन शरीफैन, मैं बहुत मजलूम हूँ, हिंदुस्तान में मैं अकेले इस मौजू पर काम कर रहा हूँ, बाकी सब मुर्तद हो गए हैं, सब हुजूर के शान में गुस्ताखी करने वाले हैं, ईमान के लुटेरे बेईमान हो गए। यानी इस तरीके से जाहिर करना शुरू किया कि ये आदमी अकेला ऐसा शख्स है जो तमाम फिरकों से मुकाबला कर रहा हो, पूरी दुनिया पूरे हिंदुस्तान को उलमा से अकेले लड़ रहा हो। इसकी बात सुनकर उलमाए हरमैन शरीफैन ने तवज्जो की। बहरहाल इन चार किताबों का हमने नाम लिया, वो तीन किताबों का, हुसामुल हिफ्जुल ईमान, तहजीरुन नास और बराहिन कातिया, इन किताबों को सामने रखा और कुछ इबारतें काट करके गलत सलत मतलब बयान करके उलमाए हरमैन शरीफैन से फतवा हासिल कर लिया। बहरहाल उसके बाद फिर हिंदुस्तान में तरवीज हुई और ये वाकया 1906 का है, ये वाकया जो हुसामुल हरमैन के लिखने का है 1906 का है, यानी 117 साल हो चुके हैं। अगर हम हुसामुल हरमैन का नाम लें कि जब से हुसामुल हरमैन नामी किताब का वजूद हुआ है उस वक्त से बरेली मजहब अलग हुआ है, तो इस एतबार से 117 साल बरेली मजहब के हो चुके हैं। अब देखिए इसमें जो बात अहम थी हमने बता दी है किस तरह से शुरुआत हुई है। किताब में लिखा इन तमाम का मकसद अब क्या हो सकता है, एक आदमी 100 किताबें लिख रहा है, क्यों लिख रहा है, इतने पर्चे शाये कर रहा है, क्यों कर रहा है, क्या मकसद है? अब सवाल हो सकता है कि इतने पैसे ला कहां से रहे थे भाई? अरे वो नवाब थे भाई, वो नवाब थे, खानदानी नवाब थे, प्रॉपर्टियां थी उनके पास, अंग्रेजों की तरफ से आ रही थी, तो उनके पास पैसों की कमी नहीं थी, किताबें शाये करवा रहे थे। लेकिन बहरहाल जब उसने देखा कि उलमाए देवबंद का चर्चा हो चुका है तो बुग्ज में हसद में उलमाए देवबंद की तरफ चुके आवाम का भी उलमा का भी रुझान हो चुका था, उस रुझान को अपनी तरफ करने के लिए एक ही साजिश हो सकती थी कि इनको बदनाम किया जाए कि ये लोग बेईमान हैं। चुनांचे खान साहब ने जो अपनी किताब में जो इल्जाम लगाया है वो यही लगाया है और आज भी बरेलवी यही लफ्ज इस्तेमाल करते हैं कि देवबंदी गुस्ताखे रसूल होते हैं, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी करते हैं, बुजुर्गों की शान में गुस्ताखी करते हैं। और गुस्ताखी साबित करने के लिए इनके पास कोई किताब नहीं मिली, बस छोटे छोटे रिसाले के जुमले जो काट काट कर इन्होंने नकल किए हैं। इंशाल्लाह जब अभी आपके सामने कभी तहजीरुन नास पर बहस हो, बातचीत होगी, हिफ्ज़ुल ईमान पर बात होगी, अलबराहिनुल कातिया पर बात होगी, तब उस वक्त मैं नाज़रीन को दिखाऊंगा कि किस तरीके से बरेली मजहब के बानी मौलवी अहमद खबरेलवी ने खयानत से काम लिया है, किस तरीके से अकाबरीन उलमा देवबंद की किताबों की इबारतों को आगे पीछे करके आवाम को धोखा दिया है। बहरहाल तो अब आपका जो सवाल था मुफ्ती साहब कि बरेली मजहब की बुनियाद कब पड़ी, तो आपने सुन लिया कि इसका आगाज 1311 हिजरी यानी 1896 ईस्वी के करीब से शुरू हुआ। सबसे पहले शुरुआत नदवतुल उलमा के खिलाफ हुई, उसमें उलमाए देवबंद भी शामिल थे, लेकिन इसका कोई खास असर आवाम पर नहीं पड़ा। लेकिन 1323 हिजरी 1904 या 6 ईस्वी बैठती है, उस वक्त जब इसने हुसामुल हरमैन नामी किताब लिखकर उलमाए देवबंद के खिलाफ हरमैन शरीफैन से कुफ्र का फतवा हासिल किया, पूरे मुल्क में फैलाया और इसका उर्दू तर्जमा कराया गया, उसके बाद से बरेली मजहब देवबंद से बिल्कुल मुमताज होने लगी। माशाल्लाह मुफ्ती साहब, उम्मीद है बात समझ में आ गई होगी, बरेलवियत की बुनियाद के सिलसिले में आपको काफी तसल्ली हो गई होगी, मजीद इंशाल्लाह बात होती रहेगी। माशाल्लाह मुफ्ती साहब, आपने जिस अंदाज में माशाल्लाह बात समझाई है, सिनीन के हिसाब से किस सन में क्या हुआ, कब इसका वजूद हुआ, हमने इस अंदाज से और इस तरतीब से अब तक नहीं पता था और ना मालूम था। जजाक अल्लाह, आपने बहुत अच्छी रहनुमाई की, भी तरतीब बतलाया और बाकायदा हवालों के साथ बतलाया, ये होना भी चाहिए क्योंकि कोई भी आदमी कह सकता है कि जी आप कहाँ से बयान कर रहे हैं, तो जजाक अल्लाह। तो मुफ्ती साहब, ये आम तौर पर हमने भी देखा है बरेलवी उलमा के जितने भी जलसे होते हैं, बस उनके सामने ये कुछ पेश नहीं करते, सिर्फ और सिर्फ यही करते हैं कि देवबंदी गुस्ताख होते हैं, हालांकि वो अपने अवाम को नए बतलाते कि भाई ईमान किस चीज़ का नाम है, किन चीज़ों से गुस्ल ख़त्म हो जाता है, गुस्ल कब फ़र्ज़ होता है, नमाज में कितने फ़राइज़ हैं, वज़ू में कितने फ़राइज़ हैं, इन चीज़ों से ला बलद, ना बलद होते हैं, बिल्कुल जाहिल होते हैं, बस उनको तो गोया कि एक
जहर पिला दिया गया है कि उलमाए जो आदमी उलमाए देवबंद के खिलाफ जितना बोलेगा, जितना इनको गुस्ताख कहेगा, उतना ही पक्का उसका ईमान होगा। तो क्या मुफ्ती साहब ऐसा ही है? जी बिल्कुल आपने सही कहा जी। ऐसे बरेलवी जो कुछ मुतदिल मिजाज के उलमा हैं बरेलवी, उनको भी इस बात का एतराफ़ है कि हमारे उलमा अपने स्टेजों से सिर्फ देवबंदियत के खिलाफ ही बोलने को दीन समझते हैं। इनके बड़े बड़े जलसे आप देख लें तो उसमें कोई भी जलसा उस वक्त तक कामयाब नहीं होता जब तक कि उलमाए हक उलमाए देवबंद को काफिर साबित ना करें, इन्हें गुस्ताखे रसूल ना कहें। उस वक्त तक ये तौहीद पर गुफ्तगू नहीं करेंगे, मसला मसाइल नहीं बताएंगे, आवाम को मस्जिद से नहीं जोड़ेंगे। ये कड़वी बात कह रहा हूं और आप लोग यकीन माने कि पूरी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं, क्योंकि हम उसी इलाके में रहने वाले हैं, उनके जलसों की आवाज हमारे कान में पड़ती रहती है। करबला के वाकया बहुत शौक से बयान करेंगे और हजरत अली के वाकयात खूब बयान करेंगे, गौसे पाक के वाकयात खूब बयान करेंगे, लेकिन अगर आप उनसे कह दे भाई तुम नमाज की तरफ क्यों दावत नहीं देते हो, नमाज की बात पब्लिक को क्यों नहीं बताते हो, तो क्या कहेंगे मालूम है? अरे सिर्फ नमाज पढ़ने से क्या होगा, अकीदा दुरुस्त होना चाहिए। इतना कह देंगे अकीदा दुरुस्त होना चाहिए, इतना कह करके अगली बात नहीं करेंगे। हालांकि ये बात ही मालूम होनी चाहिए कि अकीदा दुरुस्त होना तो जरूरी है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन अकीदे के साथ साथ आमाल सालेह भी होना चाहिए। अब जब एक इंसान एक मुसलमान खानदानी मुसलमान है तो बाप का जो अकीदा है इसका भी अकीदा है, पढ़ा लिखा इंसान है तो। लेकिन इनका काम क्या है कि हर बहस में हर बयान में हर तकरीर में उलमाए देवबंद को बदअकीदा, और जितने बरेलवी जाहिल हों चाहे गांजा पीने वाले हों दारू पीने वाले हों चाहे कोई भी हो, उनका ईमान मजबूत है, दामन पकड़ लो जन्नत में चले जाओगे, और बाकी उनके अलावा सब गुस्ताख रसूल है, ऐसी बात नहीं है। और उनके पास कुछ नहीं है, उलमाए देवबंद को जितना भड़का लें, अभी आपने उर्से ताजुल शरिया जो हुआ था इसमें क्या बताया इसने, इसने एक पैगाम दिया कि जिस तरीके से, एक बहुत कीमती बात बता रहा हूं मेरे मुअज्जज नाज़रीन आप तकरीबन गौर से सुने और इस पैगाम को पूरी दुनिया में फैलाएं, कि इसने अभी ताजुल शरिया में जो प्रोग्राम हुआ उर्स हुआ उस उर्स में इन्होंने क्या प्रोपेगेंडा किया है, कहा कि जिस तरीके से काफिर हरबी, जिस तरीके से काफिर हरबी ईमान और अकीदे के सिलसिले में नुकसान दे है, उसी तरीके से दयाबना वहाबिया वगैरह फिरके भी अकीदे और ईमान के लिए नुकसान दे हैं। अब बताएं उलमाए देवबंद को वहाबियत को काफिर हरबी से बताया गया कि जिस तरीके से काफिर हरबी ईमान के लूटे रहे हैं, ईमान के लिए नुकसान दे हैं, उसी तरीके से ये देवबंदी भी ईमान के लिए अकीदे के लिए नुकसान दे है। इनकी सोच देखें, इनकी मानसिकता देखें कि उलमाए देवबंद को काफिर हरबी। अब जो इंसान कुएं के मेंढक की तरह हो, मेंढक अगर कुएं में समझे कि हम तो पूरी दुनिया में घूम चुके हैं, गलतफहमी है, उसको बाहर निकलना चाहिए। पूरी दुनिया में बरेलवी तो नहीं है, बरेलवी कहाँ है, हिंदुस्तान में कुछ है, कुछ पाकिस्तान में, कुछ बांग्लादेश में, कुछ नेपाल वगैरह में, थोड़े थोड़े मुल्क में है। बाकी अगर आप विदेश का जायजा लें तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसी कंट्री, कोई ऐसा मुल्क नहीं है जहां पर उलमाए देवबंद नहीं है, जहां पर तबलीगी जमात नहीं है। और अगर आप अरब ममालिक में चले जाएं, सऊदी अरब हो, दुबई वगैरह हो, यहां पर तो बरेलवियत का नामो निशान नहीं है। बरेलवियत का नामो निशान क्या, उनके मुखालिफ हैं और ये भी खुद उनको मुसलमान नहीं मानते। तो भाई इतनी बड़ी जमीयत काफिर है, गुस्ताख ही नहीं बल्कि काफिर हरबी की तरह है, और मेंढक कुएं के मेंढक की तरह छोटी सी तादाद में है, और यही अपने आप को ईमान वाला समझ रहे हैं, और काफिर हरबी से तशबीह दी जा रही है। बताएं कितना घटिया बात है, कितना घटिया पैगाम दिया गया लाखों लोगों को, हजारों लोगों को। ये तो इनकी सोच है, चाहिए चाहिए तो ये था, हम तो इन्हें भाई कहते हैं लेकिन ये हमारे अपना भाई बिल्कुल नहीं समझते बिल्कुल। बहरहाल मुफ्ती साहब, क्योंकि हमें बरेलवियत के तारुफ के सिलसिले में बात चल रही है तो आपने सुन लिया कि बरेलवियत की बुनियाद कैसे पड़ी, कब पड़े, इस सिलसिले में अगर मजीद कुछ और सवाल हो तो बताएं।
जजाक अल्लाह मुफ्ती साहब, आपने बहुत अच्छे अंदाज में ये, मैं थोड़ी सी दो मिनट की बात और ये करना चाहता हूँ कि जैसे दज्जाल इस दुनिया के अंदर आएगा, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की थी कि वो मक्के और मदीने में दाखिल नहीं होगा, पूरी दुनिया में घूमेगा, मक्के और मदीने में नहीं जा सकता। तो मैं कहता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक व तआला उलमाए देवबंद से भी ये काम ले रहा है कि ये दीन के अंदर ऐसे शैतान लोगों को दाखिल नहीं होने देते, ना तो ये इस दीन के अंदर से किसी चीज को चोरी होने देते हैं और ना इस दीन के इस घर के अंदर ये गलत सलत चीज को दाखिल होने देते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह उलमाए हक, उलमाए देवबंद हर जगह पहरेदार भी हैं और अल्हम्दुलिल्लाह ये वहां से चौकीदार भी हैं, पहरेदार भी हैं और चौकीदार भी, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। और ये इनके पास कुछ है नहीं, ये सिर्फ अवाम को वो चूरन बेचते हैं कि जिसके अंदर नफरत है, बुग्ज है, हसद है, कीना है, अदावत है, और यही समझाया जाता है गुस्ताख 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 देवबंदी गुस्ताख देवबंदी गुस्ताख, इसके अलावा कुछ और उनसे आता जाता ही नहीं है। तो इसलिए तमाम नौजवानों से दरख्वास्त है कि इनके चक्कर में ना आया करें, बल्कि अपने उलमा से ताल्लुक कायम करके तहकीक कर लिया करें। जैसा कि मुफ्ती साहब ने आज भी तरतीब बतलाया है कि कब से इसकी शुरुआत हुई और कैसे इसकी शुरुआत हुई, किन हालात में इसकी शुरुआत हुई और क्या इनका मकसद था। मौलाना मुर्तजा हसन चांदपुरी रहमतुल्लाह अलैह का आपने तज़किरा किया, तो मौलाना मुर्तजा हसन चांदपुरी रहमतुल्लाह अलैह ने एक मरतबा मुनाजरा किया मौलवी अहमद रजा खान साहब बरेलवी से। मौलाना मुर्तजा साहब को फतर नसीब हुई अल्हम्दुलिल्लाह। जब वो वापस आए तो देखा कि पूरे स्टेशन के ऊपर जो इश्तिहार लगे हुए हैं, वो इश्तिहार ये थे कि देवबंदी को जलील कर दिया गया, देवबंदी को हरा दिया गया। मौलाना फौरन वापस गए मौलवी अहमद रजा साहब के पास कि भाई ये क्या हुआ। तो फौरन मौलाना अहमद रजा साहब ने अपना पेट उठा करके दिखाया और कहा कि असल में इसका मसला है, अगर हम ये नहीं करेंगे तो हमें कहाँ से मिलेगा खाने को। तो अपनी आवाम को ऐसे गुमराह करते हैं, शुरुआत ही इनकी ऐसी हुई है। जी जी मुफ्ती साहब, अगर मैं बताऊं अपने इलाके के हालात तो आपको ताज्जुब होगा, और ये तकरीबन 47 अफराद देख भी रहे हैं, और कितने लोग देखेंगे इस पैगाम को इंशाल्लाह। अगर आप किसी बरेलवी से मुलाकात करें देख लेना, तो आपको देखते ही कहेगा बेईमान, काफिर, गुस्ताख रसूल। आप चाहे कितने बड़े अल्लामा हो और आपका मद्दे मुकाबिल खूसड़ सड़ा हुआ जाहिल पुजारी क्यों ना हो, गांजा पीने वाला क्यों ना हो, अगर वो बरेलवी होगा तो आपकी शख्सियत को नहीं देखेगा, वो सीधा कहेगा एक नंबर के गुस्ताख है, ईमान का लुटेरा है। उनके ज़हनो दिमाग में उलमाए हक़, उलमाए देवबंद और इनकी तहरीकात, खास तौर से तबलीगी जमात के सिलसिले में इस कदर गलत फहमियां फैला दी गई हैं कि अल्लाह की पनाह, क्या कहेंगे कि ये लोग दरूद व सलाम के दुश्मन हैं, नबी के दुश्मन हैं, नबी को नहीं मानते। अब ऐसे ऐसे सवालात हैं, खुदा की कसम कभी कभी अफसोस होता है कि आखिर इनको कौन सिखाता है, ये कहां से सीख कर आते हैं। अल्लाह का पना बहर, इंशाल्लाह हम इस पर मजीद गुफ्तगू करेंगे, और हमने इसीलिए अपने चैनल पर काम करना शुरू किया है ताकि आवाम के जहनों दिमाग में जो गलत फहमियां फैली हुई हैं, बैठी हुई हैं, वो गलत फहमियां दूर हो जाएं, और बरेलवी बजाम खेश अपने आप को अहले सुन्नत कहते हैं ना, ठेकेदारी समझते हैं, इंशाल्लाह उनका पूरा जो है पोर खोल कर रखेंगे। आप जान रहे हैं, लोग जान भी रहे हैं, और हमने जब से काम शुरू किया है अल्हम्दुलिल्लाह बहुत फायदा हुआ है, मुस्बत फायदे हुए हैं। लोग हमें फोन करके बताते हैं, मैसेज करके बताते हैं कि आप जो काम कर रहे हैं अल्लाह के फजल करम से उससे बहुत फायदा हुआ। सबसे बड़ा फायदा ये है कि हमारे बहुत सारे जो देवबंदी हैं उनको भी पता नहीं है कि हमारे अकाबरीन ने किताबों में क्या लिखा है और बरेलवी किस तरह बयान करते हैं, हमारे उलमाए देवबंद पर एतराज क्या होता है। तो जब लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने जब काम शुरू किया है तो पूरी वजाहत भी होने लगी है, बहुत सारे लोग जान भी लगे हैं माशाल्लाह, और जो पसे पर्दा बरेलवी जैसा कि अभी आपने एक बात कही है, आप माशाल्लाह मुफ्ती साहब हैं, आपने एक बात अभी कही कि जो बरेलवियत की बुनियाद कैसे पड़ी,
سلسلہ وار بتایا تاریخ کے اعتبار سے. بہت سے لوگوں کو نہیں پتا ہے, بہت سے لوگوں کو پتا نہیں ہے. ہم خود کئی دنوں سے مطالعہ کر رہے ہیں اس موضوع پر, لیکن بہت ڈھونڈنے کے بعد, تلاش کرنے کے بعد اس نتیجے پہ پہنچے ہیں. تو انشاءاللہ ہم لوگ جب اس طریقے سے کوشش کریں گے, ہماری ان چھوٹی کوششوں سے اور ہمارے معزز ناظرین کے وطفیل ان کی ہمارے جو ساتھ دینے کی وجہ سے بہت سارے لوگوں کو فائدہ ہوگا. اس لیے میں معزز ناظرین سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ ہر ہفتے جمعرات کو الحمدللہ ہم حضرات یہ کام کرتے ہیں اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے. آپ حضرات سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ آپ حضرات ہمارا ساتھ دیں, ہمارے ان پیغام کو پورے علاقے میں عام کرنے کی کوشش کریں. جہاں اگر آپ کو آپ کے علاقے میں کوئی بریلوی ہو, کوئی اعتراض کرتا ہو, تو آپ انہیں ہمارا ویڈیو دکھائیں. جس موضوع پر وہ اعتراض کرتے ہیں انشاءاللہ ہر ویڈیو ہر موضوع پر ایک ویڈیو ہمارے چینل پر اویلیبل ہو جائے گا. کسی کو نہیں معلوم ہوتا ہے, ہمارے کسی کمنٹ میں لکھ دیا کریں اس موضوع پر ویڈیو نہیں مل رہا ہے, یہ اعتراض کیا جاتا ہے, انشاءاللہ اس پر بھی ہم ویڈیو بنائیں گے. اور جب ہم لائیو کریں تو آپ بھی شریک ہو جایا کریں. آپ کے ذہن و دماغ میں کوئی سوال رہا کرے تو آپ بھی کمنٹ باکس میں لکھ دیا کریں, انشاءاللہ آپ کے سوالات کی طرف بھی توجہ دی جائے گی اور جواب دینے کی کوشش کی جائے گی انشاءاللہ. اللہ پاک ہم تمام لوگوں کا حامی و ناصر ہو. وقت زیادہ ہو گیا ہے, اللہ پاک قبول فرمائے, آمین. بس آخر میں گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو لائک بھی کریں اور شیئر بھی کر دیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو فائدہ ہو سکے. شکریہ, جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام.